क्या हुआ शांभवी, इतनी रात में यहाँ क्यों बैठी हो? मम्मी पापा बहुत तेजी से खराटे मार रहे हैं तो मेरे को नींद नहीं आ रही। हाँ, तुम्हारे पापा खराटे तो बहुत तेज मारते हैं, उनका ना कुछ सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। हाँ चलो। अभी मैंने सुना है इससे नाक दबाने से ना खराटे बंद हो जाते हैं। ये तो अभी भी नहीं रुक रहे। मम्मी मेरे पास एक और आइडिया है। क्या? सॉक्स सुंघाने से भी खराटे बंद हो जाते हैं। सच में? हाँ। ये है वरुण की गंदी सॉक्स। ये तो अभी भी नहीं रुक रहे। कुछ भी नहीं हो रहा। तुम दोनों अभी तक सो रही हो? नाश्ता नहीं बनाया अभी तक तुमने? मैं ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ, जाके नाश्ता बनाओ मेरे लिए। दिन भर सोती रहती हो बस। ऐसे गुस्से में क्यों देख रही हो?